अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये एक हाइड्रोनिक का स्पीकर है। नंबर है MH30। तो इसकी आवाज़ नहीं आ रही है, हम चेक करेंगे। ये किसी कस्टमर का आया हुआ है मेरे पास बनने। ये देखें, इसकी बैटरी की तारें हैं और इसकी बैटरी भी नहीं है। तो पहले कोई खोल चुका है इसको। ये तारों के ऊपर निशानी लगाई है, तो मैं इसको देखूंगा क्या मसला है। ये देखें, ये स्पीकर स्टार्ट हो गया और इसके अंदर किसी किस्म की कोई वॉइस नहीं है। ये हाइड्रोनिक का स्पीकर है और हम देखते हैं कि इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है। तो मुझे इसको खोलना पड़ेगा। देखें, ये इसकी रेगुलेटर आईसियाँ लगी हैं जिसमें पूरे वॉल्ट बन रहे हैं। इसमें 5 वोल्ट और इसमें 8 वोल्ट पूरे हैं। बाकी हम दूसरी आईसियाँ भी चेक कर लेते हैं। अच्छा जी, जब हमने इसको टेस्ट किया तो पता चला कि इसकी ये एक आईसी है जिसका नंबर है CS8622E। तो इसकी हमने डेटा शीट निकाल ली है, ये आपको दिखा सकते हैं। तो इसको अब हम देखेंगे कि क्या हो सकता है। तो दोस्तों, हम लोग इसकी ये आईसी उतारेंगे और इसको कुछ ऑल्ट्रेशन करके हम स्पीकर को स्टार्ट करेंगे। तो फ्रेंड, हमने ये आईसी उतार ली है, तो अब देखते हैं। अच्छा, तो दोस्तों, ये मैंने एक मॉड्यूल लगाया है। इस पर 3110 के नाम से आता है। आप कोई और भी ऑडियो मॉड्यूल ले सकते हैं। तो हम इससे इस आईसी को पावर देकर चलाएंगे जो हमारे बोर्ड की जल चुकी है। तो इसको मैं पावर देता हूँ। कनेक्शन आपको बता दूँ कि ये इसका ऑडियो सिग्नल है और स्पीकर की तारें हमने डायरेक्ट कर दी हैं और इसका पावर जो है वो स्पीकर के पावर के साथ दे दिया है। तो मैं इसको ऑन कर रहा हूँ। ये देखें, इसमें ऑडियो आ चुकी है। तो इस कार्ड का ग्राउंड हमने ग्राउंड पे कर दिया है। तो आईसी हमने जो उतारी थी, इस आईसी की पहले नंबर पिन पे हमने ये सिग्नल, तो दोस्तों ये आईसी हमने यहाँ से जो उतारी थी, इसकी पहली पिन पे ये सिग्नल देना है हमें। तो देख लिया दोस्तों, ये आप इसको इस तरह सही कर सकते हैं और अपने स्पीकर को
दोबारा चला सकते हैं। तो मेरी ये पहली और दूसरी वीडियो ही है, तो आप लाइक करिएगा। शुक्रिया।